ई जे अहाँ दवाई खेलिए जेना अहाँ के पहले छाती में दर्द होइ छले खांसी होइ छले कमजोरी छले सर्दी छले आ सांस फूलै छले आब ठीक बुझाय है अहाँ के चार में ठीक बुझाया हां चारा ने की बड़ा लाके गलती तो अहाँ के छे ने यार गलती तो ये हां 5 दिन के बाद आपको आना था खांसी जब होने लगल ना तो फिर खांसी पेट दर्द भी और सीना दर्द भी तो होगा नहीं आपको 5 दिन के बाद आना था लेकिन आप गए उसके बाद बंद ही कर दिए ये बोला 10 दिन दवाई 10 दिन खा ली इनको बोले थे 5 दिन के बाद आना है क्या विजय पहले तो बहुत मुंह को भी सांस लिया था जोर से लंबा लंबा Okay.